टन देख रहे हो नई एक्टिवा आ गई है, चलो तालियां बजाओ। अरे हाँ भैया चलो जल्दी से घर चलते हैं। अरे हाँ चलो, एक्टिवा के ओवर कंट्रोल हो गई रे। अबे ये क्या था, लगता है बहुत तेजी से कोई गाड़ी गई है। चलो कुरियर जाने दो। अबे ओए गाड़ी रोक, उस गाड़ी में हमारा भैया है, रुक जाओ। अरे पप्पू थोड़ा तेज बाहर गाड़ी को पकड़ जल्दी। अरे टेंशन ना लो, भैया एकदम ठीक होंगे। आज ही घंटा ठीक हुई, इधर ऐसी की तैसी फिर गई, मेरी भी और मेरी एक्टिवा की भी। अबे बाहर तो निकाल लो। अरे भैया ठीक हो ना? अबे कमीनो एक्टिवा तो निकाल लो। ओहो ये लो। अबे तुम्हारी ऐसी की तैसी, ये क्या किया तुमने? भगवानपुरी स्कूटी की अम्मा बहन कर दी, और तुम भी लाइक एंड सब्सक्राइब करो।